सत श्री अकाल फ्रेंड्स, मैं सरबजीत कौर तुहाडा सब दा स्वागत नहीं कहना। सत श्री अकाल फ्रेंड्स, मैं सरबजीत कौर चुप। सत श्री अकाल फ्रेंड्स, मैं सरबजीत कौर तुहाडा सब दा स्वागत है साडे चैनल पंजाबी विलेज फूड फैक्ट्री, जिस विच अज मैं तुहानूं सिखा रही हूं दुध वाला बेसन दा हलवा। दुध वाला बेसन दा हलवा मैं किस तरह बनाऊंगी, आओ देखिए। दुध वाले बेसन वास्ते सन चाहिए 1 कौली बेसन, 1 कौली खंड दी लवांगी जिन्हों हिंदी चीनी भी आंदे ने, ते 1 कौली देसी घ्यो दी लवांगी मैं। तुसीं चाहो तो डालडा विच भी बना सकते हो, पर देसी घ्यो च बनाओगे तो ज़्यादा फायदा करेगा। ते 3 कौली मैं दुध लै रही हूँ। दुध नॉर्मल होना चाहिए, नॉर्मल टैंपरेचर ते, ना गर्म होना चाहिए ना ही ठंडा होना चाहिए। कढ़ाई गर्म होने वास्ते धरती है। मेरी वीडियो इस करके आ रही सी क्योंकि एकम की थोड़ी तबीयत खराब हुई सी, ते इस करके मेरी वीडियो नहीं आ रही सी। हुण सारे तो पहले जो घ्यो पावांगी। सतनाम श्री वाहिगुरू जी। घ्यो नूं मैं पिघलन दवांगी। घ्यो हो गया पग्गर। बेसन का जोड़ा ये वाला हलवा है ना, जोड़ा मैं दुध वाला हलवा बना रही हूँ, कोल्ड के कप में बहुत वधिया रहता है। तो एकम नूं कोल्ड होया, वैसे तो मैं वो वाला तुलसी वाला कर ही रही हाँ, तो तुलसी दे नाल बहुत ज़्यादा फर्क पै गया है उन्होंने। तुलसी ते अदरक वाली मैं कोल्ड की जी वीडियो पाई सी, उही मैं एक वास्ते कर रही हाँ। तो मैं वो वास्ते मेडिसिन नहीं लैके आई हैगी, तो वो बहुत जल्दी फर्क पै गया। कल उन्हें जुकाम लगा ही, तो अज वो जुकाम काफ़ी हद तक ठीक है, क्योंकि जो जुकाम लगा होए तो फिर जे आप कुछ भी दई जाइए नहीं फर्क पैंदा है, पर तुलसी ते ओहदे नाल जिहड़ा अदरक है वो बहुत जल्दी फर्क पैंदा है। वो मैं वीडियो पाई हुई हो, तुसीं जरूर वॉच करना, क्योंकि सर्दियों का टाइम आ गया, बच्चों वास्ते काफ़ी दिक्कत हो जाती है, नाले बच्चों वास्ते नाले बजुर्गों वास्ते। बेसन नूं आपां स्लो फ्लेम ते भुन लांगे। जो भुजदा होएगा ना ये बेसन, तो ये जी है झग जी बन जाती है। तो जो बेसन भुजेगा ना, बेसन भुजन की यही निशानी होंगी, बड़ी सोहनी खुशबू आने लग जाती है। तो सिर ते बहुत चंगा होंदा है, जिवें कोल्ड दे नाल कुछ लोगों के वाल जिहड़े सफ़ेद हो जाते हैं है ना, तो उन्होंने वास्ते बहुत वधिया। कोल्ड वास्ते एक तो तुसीं सर्दियों च अपने सिर नूं जरूर कवर करके रखोगे स्काफ नाल या टोपी नाल, ते नाले बेसन का कोई ना कोई डिश जरूर बना के खाते रहा करो। जिवें बेसन का हलवा सर्दियों में जो तुसीं कंटीन्यूटी में खाते रहे ना, तो तुहानूं कोल्ड की प्रॉब्लम नहीं होएगी। बेसन भुनदे हुए 3 तो 4 मिनट हो गए ने। हुण बेसन जिहड़ा वधिया तरह देख सकते हो कि लाल हो गया, तो हुण मैं इहदे विच खंड पा दूंगी। पापा नूं ते एकम नूं बहुत पसंद है बेसन का हलवा, और उन्होंने दोनों वास्ते वैसे बहुत वधिया भी है। मैं तो गुरु जी का शुक्रिया अदा करती हूँ कि लड्डी नूं एकम नूं जिहड़ा बेसन का हलवा बहुत ज़्यादा पसंद है। हलवा वो खा लैंदा है, तो जिहड़ा छाती वास्ते बहुत वधिया है, सिर वास्ते भी बहुत वधिया है। बच्चे की छाती भी नहीं जाम होंदी है कि सिर भी सही रहता है। छोटे बच्चों वास्ते देसी घ्यो बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो तुसीं बच्चों नूं देसी घ्यो देना, जिन्होंने बच्चे छोटे ने, एकम जिड्डे ने या एकम तो थोड़े वड्डे ने, सर्दियों च उन्होंने देसी घ्यो जरूर दिओ। हुण मैं इहदे विच दुध ऐड कर दूँगी। सारा दुध एक बारी विच ऐड कर देना, क्योंकि इहदे विच गंढा जी ना बन जाना। मेन जिहड़ा हुंदा बेसन के हलवे च गंढा बहुत जल्दी बन जाती है, वो गंढा ना बनने, इस करके सारा जो दुध आप एक बारी विच पावांगे। तो देखो कितना सोहना बन के हलवा तैयार होना है। मिठा भी सही होवे तां ही चंगी लगती चीज़, जे बहुता ज़्यादा मिठा होवे तो चंगी भी नहीं लगती है चीज़। हाँ देखो हलवा जड़ा गाढ़ा होना शुरू हो गया।
ਆ ਦੇਖੋ बेसन का हलवा है जो बहुत जल्दी तैयार हो जाता है और बहुत वधिया है सिर वास्ते। कुछ लोग सोचते हैं घ्यो नहीं खाना चाहिए, घ्यो खाना चाहिए, पर घ्यो खाने के नाल थोड़ी मेहनत भी करो। घ्यो खाना बहुत जरूरी है क्योंकि बाद जो बंदा पिछली उम्र आता है यानी बजुर्ग होता है तो फिर वो गोड्या जी प्रॉब्लम हो जाती है। इस करके घ्यो तुसी ना छड्डो, घ्यो भी खाओ और जो दुध भी पिया करो। दुध का 1 गिलास कैल्शियम लेडीज़ वास्ते बहुत जरूरी है। कड़ाह प्रसाद भी गुरु जी ने, गुरु नानक देव जी ने पहली पातशाही ने अपनी कड़ाह प्रसाद की देग इसे करके बनाई सी कि लोगों को ये दसण वास्ते कि देसी घ्यो शरीर वास्ते कितना जरूरी है। क्योंकि अपने जिहड़े गुरु ने ना उन्होंने हर एक गल का कोई ना कोई रीजन रहा है, तो इस करके आपां अपने गुरुआं दी गल्लां नूं समझिए और घ्यो नूं अवॉइड ना करो। कुछ लोग कहते हैं असीं तो शिकारी कुत्ते वर्गा लक बनाना है तो असीं देसी घ्यो नहीं खाना है। मैं सारा कुछ खाण भी रही हाँ तो मैं काफ़ी हद तक वेट जड़ा अपना तोड़ चुकी हाँ। तो मैं बहुत जल्दी 20 किलो होर घट करने वाली है। 20 किलो वेट मायने रखता है तो मैं बहुत जल्दी वेट तोड़ लाँगी अपना। हुण देखो जड़ा घ्यो साइडा तो ही छड्डता है, इन्हें साइडा भी बिल्कुल छड्डतियां। हुण जिहड़ा बेसन का हलवा अपना बन के बिल्कुल तैयार हो गया। हुण मैं गैस कर दांगी बंद। पापा ने मूछ पा दे, पापा ने मूछ पा दे। एकदम बड़ा स्वाद आया। गला भी ठीक हो गया पापा। देखो क्या चल दादू नु खा जाओ। वो एक बार की दादू लेंदा, एक बार की काका लेंदा। देखो देखो काका फिर खाएगा। ओए ये हलवा खाने नाल जिहड़ी बच्चों की छाती जाम हुई होंदी है वो बड़ी जल्दी सही होंदी है ते नाले उन्हां दा जुकाम भी बहुत जल्दी ठीक होंदा है। दादा दूर पर तू पानी पानी खा लेना। जे तुहानूं मेरी वीडियो पसंद आई लाइक करो, शेयर करो, नाल कमेंट करो। कमेंट करके मैंने जरूर दसना कि जो तुसीं दुध वाला बेसन का हलवा घरे बनाया तो किस तरह का बनया, परिवार वालों को कितना पसंद आया। जेडे मेरे व्यूअर हाले तक मैंने व्यू दे रहे मैं उन्होंने दोबारा रिक्वेस्ट करांगी कि प्लीज़ मेरे चैनल को जरूर सबसक्राइब करो, नाले बैल आइकन को जरूर प्रेस करो ताकि नवी वीडियो का तुहानूं नोटिफिकेशन मिल सके। तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो चलती चलती नो, नाले शेयर भी कर दिया करो। तो तुसीं इंस्टाग्राम पर मैंने फॉलो कर सकते हो, फेसबुक पर भी। थैंक यू, बाय बाय। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।